तो दोस्त मैं आज आपको बताऊंगा यहाँ पे कैसे जियो फोन में रिंगटोन किसी भी मोबाइल से आप बदल सकते हैं। बदलने के लिए यहाँ पे आपको ओके करना है। 1 मिनट बस आप देखते रहिए, सुनिएगा मत, देखते रहिए। फिर यहाँ पे जियो सावन में जाना है। जियो सावन जैसे इसमें कहाँ पे, इस पे जियो सावन में जाना है आपको। जियो सावन में जाने के बाद ऐसे आपको ओके कर देना है। फिर आपको इसमें जाना है न्यू रिलेसेस दूसरे नंबर पे आपको जाना है। जैसे 1 मिनट, ये न्यू रिलेसेस आ गए दोस्तों। अब इस पे आपको जाना है, इसमें आपको जाना है ये दूसरे नंबर पे। ऐसे न्यू रिलेसेस में ओके कर देना है। ऐसे बीच वाले बटन से ओके करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। फिर इसमें से जो भी आपको गाना पसंद है फिर आपको ऐसे ओके कर देना है, ठीक है। ऐसे ओके कर, बीच वाले बटन से ओके करने के बाद और जो है फिर ऐसे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जैसे आपको ये गाना का है, फिर जियो वाला बटन दबा के ऐसे चौथे नंबर पे लाके फिर ओके कर देना है। ये देखिए ऊपर मैसेज आ गया, ठीक है। अब सेव हो गया आपका गाना।